हेलो दोस्तों, ये देखिए आज हमारे आसपास कितनी सारी गाड़ियाँ इकट्ठा हुई हैं। ये गाड़ियाँ आज यहाँ पर इसलिए इकट्ठा हुई हैं क्योंकि हमें इन लोगों का टेस्टिंग करना है। टेस्टिंग मतलब चला कर टेस्ट करना है कि ये कितनी मजबूत है, कहीं ऊपर से गिरने पर कितनी मजबूत होती हैं, क्या टूटता क्या फूटता है, ये सब हम लोग को देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं गाड़ियों की टेस्टिंग। और ये देखिए सारी गाड़ियाँ बहुत ही तेज़ी से चल रही हैं। और ये देखिए एक डंपर ये शुरू हो गया है चलना और अब ये ऊपर से नीचे गिरेगा, ये देखिए। और देखते हैं इसका क्या टूटता है। सारी गाड़ियों को एक साथ पहले गिरने देते हैं, उसके बाद देखते हैं। और ये देखिए एक कार आई है जो बहुत ही स्टाइलिश कार है, ब्लू कलर की। और इससे देखते हैं ये गिरकर, ये देखिए ये तो पेड़ पौधे में जाकर फंस गई है। और ये देखिए बहुत ही मजबूत वाली जेसीबी आई है। देखते हैं जब ये गिरती है तो इसका कोई पार्ट टूटता है या नहीं टूटता है। देखते हैं इसे चलाकर और गिराकर। ये देखिए ये नीचे गिर गई। अब आ गई एक बहुत ही बड़ी सी ट्रैक्टर और ये जेसीबी है। और देखते हैं ये गिरकर क्या इसका हालत होता है। ये तो बहुत ही बड़ी गाड़ी है, कुछ ज़रूर टूट सकता है इसका। ये देखिए कितने गाड़ियों की आवाज़। ये देखिए टूट गई नहीं, गिर गई। अब ये देखते हैं ये पीली वाली कार ये जा रही है और देखते हैं ये ओहो ये तो बहुत कमज़ोर है, ये तो अभी ऊपर भी नहीं जा पा रही है। इसे फिर से कोशिश करते हैं ऊपर ले चलने की। चलिए ऊपर तो आ गई है और ऊपर से इसे गिरा कर देखते, ये देखिए गिर गई। अब देखते हैं क्या है ये, हेलीकॉप्टर। चलिए हेलीकॉप्टर को चलाकर देखते हैं। ये देख रहे हैं कितनी अच्छी तेज़ी से चढ़ती जा रही है। और देखते हैं इसे गिराकर, ओहो ये तो अभी ऊपर ही रह गई, इसमें ज़्यादा स्पीड नहीं था। और ये देखिए हमने इसे गिरा दिया और देखेंगे कि इसका क्या हालत है। ये आ गई पुलिस की कार और इसमें तो बहुत ही ताकत होती है। ये गिरेगी तो शायद कुछ नहीं होना चाहिए, ये इतनी भारी है कि गिर भी नहीं रही है। और ये देखिए पेड़ पौधों में ही फंस के रह गई। अब आ गई ब्लू कार और देखते हैं किस तरह से ये गाड़ियाँ चल रही हैं। ओहो गिर गई। ये भारतीय टैंक, ये देखिए हमारा लड़ाकू टैंक। ये देखिए पहले अपने तोप को उठाकर सलामी देता है और ये चल रहा है। ये काफ़ी भारी होती है गाड़ी। और हाँ, इसे देखते देखते चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और ये देखिए ये ऊपर आ गया गाड़ी और देखते हैं ये कहाँ तक जाती है। और गिरती है तो क्या होता है, अरे गिर गई। बाइक, ये देखिए रेसिंग बाइक। और देखिए ये गिरती है तो क्या होती है, इसके अस्थि पंजर कहाँ रहते हैं। अरे ये तो यहीं पर लुढ़क गई। फिर से ट्राई करते हैं। और ये देखिए गिर गई। ये आ गई हमारी बहुत ही लग्जरियस कार और ये देखिए बिल्कुल चल रही है गाड़ी। और देखते हैं ये गिरती है तो क्या होती है। ओहो देखिए गिर गई है। देखते हैं सभी को बाद में उठाकर। अरे वाह, ये देखिए बहुत ही स्टाइलिश बच्चों की कार। ये जब गिरेगी तो क्या होता है ये भी देखते हैं। ओह गिर गई ये भी। बड़ा डंपर, काफ़ी बड़ा डंपर है ये। अब देखते हैं इसके साथ क्या होता है। ये जब गिरता है तो क्या कुछ टूटता है या काफ़ी मजबूत बनाया है इसे बनाने वालों ने। गिर गई है देखिए। और ये देखिए यहाँ पर इतनी सारी गाड़ियाँ सारी हूँ की आवाज़ करते हुए फिर से देखिए स्टार्ट हो गई है। और ये देखिए ये है एरोप्लेन। एरोप्लेन को भी गिरा कर देखना है कि गिरकर क्या होता है। ये है हमारे रेल का डब्बा, इसे भी तो देखना है इसमें कितनी मजबूती है। वाह, इसे भी गिराया गया और देखा जाएगा बाद में कि क्या हालत है उसका। और ये देखिए हेलीकॉप्टर काफ़ी भारी है, ये जा नहीं पा रहा है, गिर गई। अब देखते हैं क्या आ रही है। वाह रेसिंग बाइक,
इसे देखते हैं गिरने के बाद। इसे तो कुछ भी नहीं होती है, लेकिन टेस्ट करना ज़रूरी है। और ये देखिए गिर गई। और फिर से एक हेलीकॉप्टर, ये दूसरी कंपनी की हेलीकॉप्टर है। तो देखा आपने सारी हेलीकॉप्टर कितनी भारी है, ये जाना गिरना नहीं चाहती है। तो अच्छी बात है, ऊपर से नहीं गिरे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन गिरेगी तो क्या होगा यही देखना है हमें। अब ये आ गया जीप, और ये देखिए ये भी गिर गई। देखिए पेड़ पौधों को तोड़ता फोड़ता हुआ। और ये देखिए सारे के सारे पेड़ पौधे में फंसे हुए, कार, तोप, हर चीज़, बाइक, हर चीज़ यहाँ पर है। अब इन सब को हम लोग उठाकर देखते हैं, ऊपर लाते हैं, देखते हैं कि किसमें क्या हुआ है, कौन सा कितना टूटा है, कौन सा कितना डैमेज हुआ है। ये देखिए ये तो पेड़ पौधों में फंसी हुई है। ओह, एक और गाड़ी, वो भी अभी देखिए पेड़ पौधों के बीच में जाकर गिरी है। इसे भी उठा कर लाते हैं। और ये देखिए सारी गाड़ियाँ आ चुकी हैं। तो कौन सी बहुत ही हल्की गाड़ी थी जो थोड़ी सी टूटी है, डैमेज हुई है, चलिए पता करते हैं। तो ये सब गाड़ियाँ तो ठीक है। अहो, ये जो हमारा जेसीबी था, इसका ये आगे का पार्ट और ये पीछे का पार्ट ये टूट गया। इसका मतलब ये थोड़ा कमज़ोर था। और ये जीप, अरे जीप को तो नहीं टूटना चाहिए था। अच्छा, इसका एक चक्का निकल गया है। कोई बात नहीं, ये तो बन जाएगा। और सभी के सभी इसमें विजेता ही हैं। बस वो 2 गाड़ियों की रिपेयरिंग करानी होगी। और हाँ, इसे देखते देखते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और देखा आपने इस सारी गाड़ियों की रेसिंग मतलब टेस्टिंग कितनी मज़ेदार थी। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब फिर से बोल रहा हूँ, कर लीजिए। बाय।